नमस्कार दोस्तों, मेरी इजी इलेक्ट्रिक ज्ञान यूट्यूब में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों आज हम एलईडी टीवी के बारे में एक और जानकारी लेकर आए हैं। जो कि आप देख रहे हैं, पिक्चर जो है पिक्चर बिल्कुल सही दे रहा है, लेकिन इसमें साउंड बिल तो दोस्तों देख रहे हैं टीवी का साउंड मैंने फुल कर दिया है। उसके बाद में सेटअप बॉक्स का भी साउंड हम फुल कर देते हैं। देख रहे हैं यहाँ पर सेटअप बॉक्स का भी साउंड मैंने फुल कर दिया। जो सेटअप बॉक्स है, सेटअप बॉक्स बिल्कुल सही है, दूसरे टीवी में लगाने के बाद में साउंड बिल्कुल दे रहा है। लेकिन इस टीवी में साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, तो इसको आप कैसे ठीक करेंगे, हम इसी के ऊपर आज एक छोटा सा वीडियो बनाए हैं। यदि आप नए इलेक्ट्रीशियन हैं, इसके बारे में कुछ जानकारी लेना चाहते हैं, तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए इस वीडियो को आप पूरा अंत तक ज़रूर देखेंगे। और अभी तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो आप मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर देंगे, लाइक कर देंगे, और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करेंगे। चलिए हम तो दोस्तों आज के वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप बतलाएंगे कैसे क्या करना है। तो यहाँ पर देख रहे हैं एलईडी टीवी में जो है ऑडियो वीडियो और जो है तीनों लीड को हम लगाए हुए हैं, और फिर भी क्या है कि साउंड का प्रॉब्लम है। पिक्चर जो है पिक्चर बिल्कुल सही दे रहा है। तो सबसे पहले क्या करना है कि ऊपर का कैबिनेट जो है, बॉडी जो है, इसको ओपन कर देना है, और यहाँ सबसे पहले हम लीड को निकाल देंगे। तो चलिए यहाँ तीनों लीड को हम निकाल लेते हैं, और यहाँ पर जो है ये साउंड वाला लीड है। देख रहे हैं इसमें 4 लीड आया हुआ है, लेफ़्ट राइट के लिए अलग अलग 2-2 वायर इसमें आया हुआ है। तो इस लीड को सबसे पहले हम चेक कर लेंगे, जो कि ये स्पीकर के लिए गया है। तो यहाँ पर सबसे पहले वायर को हम चेक कर लेंगे, जो कि 2 स्पीकर के लिए 2-2 वायर यहाँ पर आया हुआ है। तो यहाँ पर मल्टीमीटर से कंटिन्यूटी शो कर रहा है, देख रहे हैं यहाँ पर। तो दोनों स्पीकर जो है सही बतला रहा है। स्पीकर न बजने के कारण होता है कि यहाँ जो आईसी आप देख रहे हैं, आईसी ख़राब भी हो सकता है, या इस पर सप्लाई जो 5 वोल्ट मिलना चाहिए वो नहीं मिल सकता है। तो उसके वजह से भी स्पीकर जो है आवाज़ उस स्पीकर से नहीं देगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि सबसे पहले मल्टीमीटर से हम यहाँ पर 5 वोल्ट सप्लाई चेक करेंगे। चलिए सबसे पहले एलईडी टीवी को हम ऑन कर लेते हैं। उसके बाद में आउटपुट सप्लाई जो 5 वोल्ट आईसी पर जाता है, तो 5 वोल्ट सप्लाई चेक करेंगे। आईसी के पिन नंबर 4 पर 5 वोल्ट सप्लाई मिलना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले हम ग्राउंड भी चेक कर लेते हैं, ग्राउंड कहाँ पर मिल रहा है। तो दोस्तों देख रहे हैं बजर जो बज रहा है, तो इसका मतलब है कि ग्राउंड है। यहाँ आईसी के पिन नंबर 4 पर 5 वोल्ट मिलता है। ठीक इसके अपोजिट साइड दूसरे साइड में 5 वोल्ट सप्लाई मिलता है, यानी कि आईसी के दोनों साइड में जो सिस्टम है अलग अलग है। तो उसके लिए हम करेंगे क्या कि यहाँ पर हम एक ऑडियो किट लेंगे, जो कि बेटी छोटा सा कहीं भी इलेक्ट्रिक दुकान पर, इलेक्ट्रॉनिक्स दुकान पर मिल जाता है और कम पैसे में मिलता है। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा कि यहाँ पर रेड कलर का 5 वोल्ट सप्लाई और एक ग्राउंड से ब्लैक कलर का वायर से हम सोल्डिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से क्या करना है कि कनेक्शन इसका करना है। तो इसका जो है साउंड के लिए मैंने कनेक्शन कर दिया है। देख रहे हैं आउटपुट सप्लाई इस पर लिखा हुआ है, ऑडियो इन और ऑडियो आउट के लिए इस पर लिखा हुआ है, देख रहे हैं यहाँ पर। और 5 वोल्ट और ग्राउंड भी लिखा हुआ है। तो यहाँ पर 5 वोल्ट सप्लाई हम दे देंगे। ब्लैक वाला ग्राउंड हो गया, रेड वाला 5 वोल्ट सप्लाई हो गया। और बाकी जो बाहर स्पीकर दोनों साइड लेफ़्ट राइट के लिए है, तो 2-2 वायर उस पर सोल्डिंग कर लेंगे। यहाँ पर ऑडियो इन के लिए 3 वायर है, एक येलो कलर, एक ग्रीन कलर का जो है ऑडियो के लिए है, ब्लू कलर वायर जो है ग्राउंड के लिए है। तो चलिए सबसे पहले हमको चेक करना होगा। यदि डायरेक्ट साउंड बजाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको डायरेक्ट जो ऑडियो जो सेटअप बॉक्स से आता है उस पर कर सकते हैं, या सिस्टम से चलना है तो आपको उसके लिए क्या करना होगा, हम बतलाते हैं। यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ उंगली से टच करने के बाद में ऑडियो मिल रहा है इस पर। और यहाँ रेड कलर और वाइट कलर का जो है ऑडियो के लिए होता है, येलो कलर का जो है वो वीडियो के लिए होता है। तो डायरेक्ट ऑडियो के लिए यहाँ पर हम टच करेंगे तो डायरेक्ट साउंड जो है बजेगा। जो भी सिस्टम है साउंड कम होगा, आपका सेटअप बॉक्स में होगा। टीवी से यदि साउंड करेंगे तो नहीं होगा। उसके लिए यहाँ पर एक पीएफ रहता है दोनों साइड में, तो उसके लिए आप यहाँ पर
आईसी के ठीक के पिन नंबर 7 पर आप कनेक्शन करेंगे, जो कि ऑडियो आता है। तो इस पर हम ना करके यहाँ पर दोनों साइड में क्या है कि एक के पीएफ लगा हुआ है, तो पीएफ से हम कनेक्शन करेंगे। एक आईसी के इस साइड में है और एक दूसरे साइड में है, इधर है। तो दोनों साइड में जो पीएफ लगा हुआ है, तो इनपुट सप्लाई पर हम दोनों वायर को येलो कलर का और ग्रीन कलर का 2 वायर है, तो दोनों वायर को हम ज्वाइन कर देंगे। तक कम करें, अब बाहर जो दिखे घने फिर इतनी धूप, दुपट्टा तो देख रहे हैं दोस्तों, दोनों साइड में पीएफ पर रखने के बाद में साउंड दे रहा है। तो अब हमको क्या करना है कि येलो कलर का और ग्रीन कलर का 2 वायर है, तो दोनों साइड पर कनेक्शन कर देंगे। अब बाकी जो ब्लू कलर का वायर है, इसको ग्राउंड से जो ब्लैक कलर वायर ज्वाइंट किए हैं उस पर कर देंगे। तो ज्वाइंट करने के लिए, कनेक्शन करने के लिए मेन लीड को निकाल देना है, उसके बाद में इस तरह से कनेक्शन कर देना है। तो यहाँ हम स्पीकर के लिए और जो ऑडियो इन आ रहा है और जो 5 वोल्ट सप्लाई है, पूरा कनेक्शन यहाँ पर ऑलरेडी कर चुके हैं। और उसके बाद में जो यहाँ स्पीकर के लिए वायर है, तो अलग अलग से मैंने वायर कट करके कनेक्शन किया है। उसके बाद में अच्छी तरह से टेपिंग कर देना है, ताकि एक दूसरा वायर वापस में ज्वाइंट ना हो। और चलिए एक बार और इसमें हम सप्लाई देकर और ऑन करके दिखा देते हैं। अब क्या होगा कि जो सिस्टम है, जो टीवी से साउंड कम कर सकते हैं, टीवी से भी साउंड बढ़ा सकते हैं। सेटअप बॉक्स से साउंड को आपको कुछ नहीं करना है, सेटअप बॉक्स से साउंड बढ़ा सकते हैं। बढ़ाने के बाद में आप टीवी से साउंड कम बेसी कर सकते हैं। पहले आप डायरेक्ट ऑडियो इनपुट में यदि कनेक्शन करते हैं, तो केवल सेटअप बॉक्स में आपका ऑडियो जो है, साउंड जो है कम बेसी होगा। तो दोस्तों, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप यदि मेरे इस चैनल पर पहली बार है, अभी तक मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो आप मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर देंगे, लाइक कर देंगे और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करेंगे। आप इलेक्ट्रिक या इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। इसलिए कमेंट के अनुसार हम अगला वीडियो बनाने के लिए पूरी कोशिश करेंगे। और इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। तब तक चलते हैं दोस्तों, जय हिंद।